टाइटेनोबोआ धरती पर राज करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा सांप था, जो इतना बड़ा था कि पल भर में बड़े से बड़े जीव को निगल सकता था। ये सांप आज से 60 मिलियन साल पहले अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पाया जाता था, लेकिन कुछ रिसर्चर्स का दावा है कि टाइटेनोबोआ आज भी अमेज़न के जंगल में हो सकता है। टाइटेनोबोआ 50 फीट लंबा और 4 फीट चौड़ा था और इसका वजन 1500 किलो था, और ये सांप मगरमच्छ का शिकार करना बेहद पसंद करते थे। साल 2009 में कोलंबिया में खुदाई के दौरान इस सांप का कंकाल मिला था, जिसे देखकर आप अंदाजा लगा सकते हो कि टाइटेनोबोआ कितना बड़ा था। और ऐसे ही वीडियो के लिए साइंसपीडिया को फॉलो करें।